भाई विक्रम कैसे? अरे फर्स्ट क्लास सुल्तान। और क्या चल रहा है? बस यार मोह नहीं चला रहे थे। हाँ भाई यार 2000 दे कार वॉश करानी है। कार वाश के लिए 2000 की क्या जरूरत है यार। यार बहुत दिन से कार साफ नहीं कराई ना, तो अंदर से बाहर से स्क्रैच वगैरह भी लगे, वो भी ठीक कराना, पॉलिश वगैरह करानी है, तो काफी मोटा खर्चा हो ही जाएगा यार। यार सुल्तान, इस काम के लिए 2000 की क्या जरूरत है तुम्हें? 1200 में सेम काम हो जाएगा। वो कैसे यार? वो कैसे? क्लीन एट डोर स्टेप है ना भाई। तो सारी सर्विसेज में देखो, डिटेलिंग है, कंपाउंडिंग, रबिंग है, स्केचिंग, जो जो भी तूने बोला ये सारा चीज में इंक्लूडिंग है। ओ, इसने तो बुकिंग करा ली, अब आप लोग भी बुकिंग करा लीजिए क्लीन एट डोर स्टेप के साथ।